Oh, so this is like literally she adopted the pet, and I feel like this is so good क्योंकि इसको ना थोड़ा सा वो लगता था. प्रियंका, what is the reason you adopted this pet? आ जाओ. Not my clothes. उतारू क्या? रुक जा. कैमरा कौन से? Oh my god, she's by. Oh. So just it's a too much of festival season. बहुत ही ट्रैफिक होता है. 5 मिनट का टाइम. Actually दीदी की थोड़ी तबीयत खराब थी तो we were just went to the hospital थोड़ी देर के लिए. फिर साक्षी आ गई थी. अभी ठीक है, तुम थोड़ी बेटर है? ठीक है. किडनी स्टोन का पेन, आई होप जिन लोगों को हुआ होगा तो उन्हें पता ही होगा कितना क्रेजी होता है भाई. मेरे को तो हुआ नहीं, बट आई नो, आई हैव सीन पीपल सफरिंग फॉर श्योर. सो जस्ट गोना ड्राइव राइट नाउ. लो, गिराना मत, बॉटल में तोड़ना, पैसे ले लेंगे भैया मेरे से. मेरी कॉल है, मेरा लैपटॉप है. तेरी मैं करती हूं आपको और कॉल है. गुड. इसकी आंखें दिखाई, कोई आंखें दिखाना. ओह माय गॉड, सो बगड. ट्राई कलर मैन, ट्राई कलर. भाई कतई. Priyanka, I want some pussy. Hey you, you have your pussy. So you should be sure, अगर तुम जो भी मांगो भाई ध्यान से मांगो, तुम्हें मिल जाती है भाई. मेरे को बट मुझे भी मिल गई. मुझे भी मिल गई पुसी. कैमरा कौन से? Oh my god, she's by. Oh नहीं, रुक. भाग नहीं रही वो. Oh my god, she's totally. वही तो, मैं ऐसे कंधे रखूं. Oh my god. आ रही है, वापस आ रही है. उतारू क्या? रुक जा. पंजे मार रही होगी तेरे को. चुप, एक बार पकड़िए लवी. आ जाओ. Not my clothes. अब नहीं आएगी. she won't. भाई नहीं आ रही. oh यार पंजे मार रही होगी तेरे को बेचारी. Guys, so this is like literally she adopted the pet, and I feel like this is so good क्योंकि इसको ना थोड़ा सा वो लगता था. प्रियंका, what is the reason you adopted this pet? Because I was so alone. तो मुझे लगा कि मुझे ज़्यादा ज़रूरत है इसकी. अच्छा. And she was up for adoption. And then you got it for a lot of money also, guys. नहीं, free. Oh, बता दिया तूने. It's for But यार adoption. इसकी जो आंखें भाई इतनी डरावनी है, रात को मैं डर जाऊँ देख के भाई. My sister is shooting in all the camera angles, huh? Oh! We are kind of testing because ये इतनी देर से बस यहीं बैठी है, तो हम seeing कि अगर हम इसे बाहर निकालते हैं तो ये कहाँ जाएगी. देखते हैं, let's see. Oh. मुझे लगता है जितनी आलसी है यहाँ पे इसको रखना है वहीं बैठी थी. I feel Lavi is like इतनी आलसी है, जहाँ रखा है वहीं बैठी थी. मुझे लग रहा है यही करने वाली है. She has no interest to go anywhere. अकेला छोड़ दो मुझे. भाई ये बिल्कुल ऐसी है यार. म्याऊं भी नहीं करती. कैसे बिल्ली यार. She's वो doing भी something. घसीटते. Oh. इतना मूव करिए. भाई इतना से मूव कर रही है यार ये. तालियां. Wow. She thought it is too far. She's like it's too far. Let's just sit here. आओ चली. ओ देख. ओ भाई तो शेर की तरह चल रही है भाई. She's being conscious. देखा डरी हुई है. डरी हुई है. देखो अब वो वहाँ जाके बैठ जाएगी पक्का, वो उसे अच्छा लगेगा ऊपर. I'm damn sure. Molly, you are so devilish. Yeah. Devilish. So she's getting introduced everywhere. कैसी लग रही तुम्हें? बिल्कुल शांत. अच्छी लगती है. भाई ये कुछ नहीं करती भाई. अरे आंखें देख लो तो डर जाओगे. वो भाई इसकी आँख से डर लगता है. हाँ. मैंने किसी उसके पास भी देखी थी, करीना कपूर के पास. अरे नहीं, उनके पास भी. बट इसकी आंखें बहुत वो हाँ भाई, होती ऊपर ऊपर हैं. मौली जबरदस्ती खाना खिलाता है. कोई बात नहीं. इस बार में चिड़ नहीं रखी. You don't know, this place has been very very special to me because हम जब शूट वूट करते थे हम सब यहीं पे आके खाते थे बहुत ज़्यादा अपने शूट के टाइम पे. Everybody, ऐश्वर्या, बहुत सारे लोग, like everybody used to come and eat over here. It's nostalgia whenever I sit here. But life is all about going ahead in your life, and I feel like you make new friends and you indulge with them, and that's how we are. New friend. We got. अब हमारा बच्चा भी हो गया. Actually, we got parents. We are parents now. Oh my God, we are parents. मैं माँ बन गई. मैं बाप बन गया. नहीं वैसे मैं बाप नहीं, क्योंकि इसका ही है ये, ठीक है. ये नाजायज है. Shit, man, don't say that. उसे बुरा लगेगा. Actually, भैया has like 3 cats. नहीं 2 cats ना. 3 cats and 1 dog. My God. और भैया आप अपने आप को like बिल्ली समझते हो, कुत्ता समझते हो? We all are animals actually. That's the truth, यार. अच्छी बात होती है. Animals are loyal. That's Humans the are truth. bitches. Bitches. We got our chili potato right now. Just gonna have it, but it's very spicy. You love spicy. हाँ. My God. मैं तो नहीं खा पाऊंगा भाई spicy इतने.
गाइस आई नो काफी दिनों से थोड़ी कंसिस्टेंसी नहीं बन पा रही मेरी व्लॉग्स के लिए, लाइक यू नो आई डोंट लाइक, आई होप द लाइट इज बेटर। थोड़ा काफी टाइम से शिट। सो गाइस आई नो काफी दिनों से कंसिस्टेंसी नहीं बन पा रही अभी व्लॉग्स वगैरह की, लाइक इतने ज्यादा कंटिन्यूअसली मैं नहीं डाल पाया। सो सॉरी फॉर दैट, बट डजंट मीन कि मैंने व्लॉगिंग, डेली व्लॉगिंग छोड़ दिया। बस थोड़ा सा आई थिंक इट वाज अ फेस्टिवल सीजन, आई वाज डूइंग लॉट ऑफ थिंग्स, मैं ट्रिप से वापस आया, देन आई हैड अ पार्टी, आई वेंट टू लॉट ऑफ इवेंट्स एंड ऑल दैट। तो मुझे लगता है थोड़ा सा मेरे को काइंड ऑफ ब्रेक चाहिए था, एंड आई वाज टोटली एंजॉयिंग द मोमेंट्स एंड सिचुएशन थी मेरे साथ, एंड दैट्स इट प्रीटी मच। और मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको बिल्ली कैसी लगी, और प्रियंका की ये बिल्ली एक्चुअली मेरी नहीं है, बट शी केम टू माय हाउस एंड शोड मी द कैट बिकॉज़ शी इज लाइक यू नो यू शुड शूट सम कंटेंट विद द कैट एंड आई रियली वांट सम पिक्चर्स एंड ऑल। तो मैंने फिर यार एज अ गुड फ्रेंड आई डिड दैट फॉर श्योर। एंड मोर ओवर गाइस मुझे बताना आपको बिल्ली पसंद है कुत्ते पसंद है। मेरे को बिल्ली वैसे पसंद है काफी, एंड मैं भी कभी शायद जिंदगी में पेट रखना चाहता हूँ जब आई हैव अ स्टेबल लाइफ। आई वुड से स्टेबल लाइफ इन सेंस लाइक इफ आई एम लिविंग विद समवन और somebody who can take care of it as well। बट मेरे पुराने घर पे बहुत बिल्ली कुत्ते थे, तो मुझे ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, मैं रख सकता हूँ, मुझे पसंद है कुत्ते भी। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड लव यू एंड विल बी डूइंग डेली व्लॉगिंग नाउ। बाय।